हाय गाइस, वेलकम टू डे 160। गाइस देखिए, श्याम का छात पे बैठा है। ये देखिए गाइस, हमारा राम भी आ ही गया उड़ के। ये हमारा राम और ये हमारा श्याम। रामू कितना मोटा लगेगा गाइस। राम, बिट्टू, ये श्याम, गप्पू कान के पास आ रहा गाइस। इस राम को तो कितना सुंदर सा है। नहीं, फ़ोन नहीं मिलेगा गंदे बच्चे। गाइस वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग। क्यूटी है गाइस। श्याम उड़ने की कोशिश कर रहा है। नहीं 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 नहीं, ये हाथ निकालो, गंदा बच्चा। ये श्याम में अकल नहीं है। उद्मी के हाथ खा लिया गाइस, देख रहा हो ना। उद्मी है ये श्याम। राम बहुत सीधा है गाइस, ये बहुत उद्मी है। श्यामा नूबड़ी।